Sure. Good morning, students. Sum number 2, open page number 187. Following information is obtained from the balance sheet of Sohel Company Limited as on 31st March 2006. See, authorized capital is given to us 1 lakh rupees, which is divided into 10,000 shares of rupees 10. See, authorized capital is not to be considered by us while issuing bonus share. जब बोनस शेयर देना है तब हमको कंसीडर क्या करना है, इश्यूड कैपिटल. तो देखिए, सेकंड एडजस्टमेंट में वी आर गिवन इश्यूड एंड मेड अप कैपिटल 50,000, जिसका बाइफर्केशन दिया है 5,000 ऑर्डिनरी शेयर्स ईच ऑफ रुपीज 10. नाउ सी, रिजर्व फंड इज गिवन 20,000, पीएनएल अकाउंट क्रेडिट बैलेंस इज गिवन 12,000 रुपीज. And following resolutions are passed. See, we are given that 20% bonus on ordinary sales is given. See, we are given that 20% bonus is to be given, right? Ab our second adjustment read karo. Total sale capital hamari kitni hai? 50,000. तो 50,000 के ऊपर 20% बोनस देना है. तो 50,000 इंटू 20%, इट मीन्स वी आर टू डिक्लेयर अ बोनस ऑफ 10,000 रुपीज. नाउ वी पर्पस, सी वी आर गिवन दैट फॉर दिस पर्पस 6,000 इज ऑब्टेन फ्रॉम रिजर्व फंड and remaining amount is taken from P&L account. See, this year your 10,000 है, उसमें से रिजर्व फंड में से हमें लेना है रुपीज 6,000 and balance amount that is 4,000 rupees, जो remaining amount है, it is to be taken from P&L account. And afterwards we are given that one fully paid up bonus share is given for 5 shares held. So one share is to be given as bonus against 5 shares held. We are asked to pass necessary journal entry. So give any journal entry in the books of Sohel Company Limited. Write down direction
B, necessary amount is provided from reserve fund, and P&L account to declare bonus. Okay, now bonus to shareholders account. See, bonus to shareholders account is a temporary account. It should be closed. So, अभी bonus to shareholders account हमें close करना है. तो second journal entry will be bonus to shareholders account debit 10,000 rupees. अब credit क्या करना है? See, if bonus shares are issued at a premium, then amount of share capital is to be transferred to share capital, and amount of premium is to be transferred to security premium. But यहाँ पर हमने bonus shares कैसे issue किए at par value? तो जब आप bonus shares par value पे issue करते हैं, तो आपको पूरी amount कहाँ पर transfer करनी है? To equity share capital account, right? So to equity share capital account credit 10,000 rupees. So write down the mention B. One sale is issued as bonus. Is issued as bonus against 5 shares head. Okay. So now take the total of journal. जहाँ पर भी journal लिखते हो, don't forget to take the total at the end. So total will be 20,000 each for debit and credit side. That's over. Chalo, now look at the next sum, third sum, authorized capital. Sum number 3. For page number 158. Now see, authorized capital of Titan Limited is rupees 25 lakh, which is divided into 250,000 equity shares of rupees 10 each. Balance of reserve fund is 13 lakh. See, we are given that we have reserve fund rupees 13 lakh. See, authorized capital is not useful for us. Never consider authorized capital. You have to just look at issue and subscribe capital only. So now see, we further 90,000 equity shares are issued at a rupees 2 per share. See, issued capital are being here. Rupees 9 for sale.
उसके ऊपर क्वार्टर अमाउंट कितनी है 9 रुपीज, तो 3 रुपीज पर सेट इज आउटस्टैंडिंग। तो ये सेट को फुल क्लियर करना है बाय डिक्लेयरिंग बोनस। तो गिव हेडिंग जर्नल ओ तीथल लिमिटेड, जर्नल ओ तीथल लिमिटेड, राइट। तो 3 जर्नल एंट्रीज हमें पास करनी है। सबसे पहली जर्नल एंट्री कौन सी आएगी, तो गोलक जी अमाउंट ऑफ फाइनल कॉल 90,000 शेयर्स के ऊपर 3 रुपीज पर शेयर इज द अमाउंट ऑफ फाइनल कॉल। सो हमारी फर्स्ट एंट्री होगी इक्विटी शेयर फाइनल कॉल अकाउंट डेबिट 90,000 इंटू 3 270,000 टू इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट क्रेडिट। चलो ये फाइनल कॉल मंगा है। नाउ वी नीड टू प्रोवाइड दी नेसेसरी अमाउंट ऑफ 270,000 फ्रॉम दी रिजर्व फंड। तो सेकंड जनरल एंट्री हम देंगे रिजर्व फंड में से नेसेसरी अमाउंट प्रोवाइड करेंगे। तो सेकंड एंट्री विल बी रिजर्व फंड अकाउंट डेबिट 270,000 to bonus to shareholders account credit. तो रिजर्व फंड क्रिएट हो गया, रिजर्व फंड में से बोनस की अमाउंट प्रोवाइड हो गई। नाउ सी दिस टू आर टेम्पररी अकाउंट्स, इट शुड बी क्लोज। फाइनल कॉल को क्लोज करना है, बोनस को शेयर होल्डर क्लोज करना है इंटरचेंजेबली। सो व्हाट विल डू नाउ, बोनस टू शेयर होल्डर्स डेबिट टू फाइनल कॉल क्रेडिट। सो राइट थर्ड एंट्री, सो थर्ड एंट्री विल बी बोनस टू शेयर होल्डर्स अकाउंट डेबिट 270,000 टू इक्विटी शेयर फाइनल कॉल अकाउंट क्रेडिट। तो ये पार्टली मेड अप जो शेयर्स थे वो फुली पे हो गए, राइट। अभी आगे बढ़ो, अभी उसमें फुली पे जब बोनस शेयर्स भी देना है। सी वी आर गिवन दैट टू बोनस शेयर्स आर गिवन फॉर एवरी 5 शेयर्स। सी वी हैव 90,000 शेयर्स। अब नंबर ऑफ बोनस शेयर्स कितने होंगे, 90,000 इंटू 2 डिवाइड बाय 5, सो इट विल बी 36,000 बोनस शेयर्स। और ये शेयर हमें कैसे देने हैं, 30% प्रीमियम। सी जिस शेयर की बेस्ट वैल्यू है 10 रुपीज, वो शेयर इश्यू करना है हमें 30% प्रीमियम से, मीन्स 3 रुपीज प्रीमियम से। सो इश्यू प्राइस विल बी 13 रुपीज। तो 36,000 शेयर्स आर टू बी इश्यू जिसकी इश्यू प्राइस है 30, तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं हम 13 6 78, 13 3 39, 39 प्लस 7, सो 4,68,000 इज दी रिक्वायर्ड अमाउंट। तो अभी फोर्थ एंट्री हम देंगे 4,68,000 के लिए रिजर्व फंड में से ये अमाउंट प्रोवाइड करनी है। तो जर्नल एंट्री होगी हमारी रिजर्व फंड अकाउंट डेबिट 468 तो बोनस टू शेयर होल्डर्स अकाउंट क्रेडिट
4,68,000. और नाउ लास्ट टाइम अभी बोनस टू सेव एक्सपेंस अकाउंट जो कि टेम्पररी अकाउंट है दैट वी नीड टू क्लोज. तो अभी बोनस टू सेव एक्सपेंस अकाउंट हम क्लोज कर देंगे. तो लास्ट टाइम की हमारी जो कि बोनस टू सेल होल्डर्स अकाउंट है 4,68,000. नाउ सी 36,000 सेल्स इनटू 10 रुपीस. सो टू इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट 3,60,000 and 36,000 into 3 rupees. So, to security premium account 1,08,000. So, these 5 entries are to be passed.